तमिलनाडु के शिवकाशी में पटाखा फैक्ट्री में जोरदार धमाके के बाद लगी आग। सूचना मिलते ही फायर ब्रिगेड की टीम मौके पर पहुंची। आग पर काबू पाने की कोशिश लगातार जारी। मध्य प्रदेश के भोपाल में कांग्रेस कार्यकर्ताओं का प्रदर्शन। मासूम बच्चों की मौत को लेकर जताया विरोध। कांग्रेस ने स्वास्थ्य मंत्री से की इस्तीफे की मांग। राजस्थान के जयपुर में कांग्रेस का सरकार के खिलाफ प्रदर्शन। सिरप से हुई मौत के लिए मुख्यमंत्री भजन लाल को बताया दोषी। कंपनी को बचाने का भी आरोप लगाया। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में स्वास्थ्य और ड्रग्स विभाग की कार्रवाई। मेडिकल स्टोर से सिरप की 250 बोतल मिली। अलग अलग टीम छिंदवाड़ा में कर रही है जांच। मध्य प्रदेश में हुए कफ सिरप केस में एक और एक्शन। बच्चों को सिरप लिखने वाला डॉक्टर प्रवीण सोनी निलंबित हो गया। कल छिंदवाड़ा पुलिस ने की थी आरोपी डॉक्टर की गिरफ्तारी। जहरीला कफ सिरप पीने से मध्य प्रदेश में 15 बच्चों की हुई मौत। अकेले छिंदवाड़ा में 14 मासूमों की जान गई। कफ सिरप से बच्चों के मामले पर केंद्र सरकार की बड़ी चिंता। हेल्थ सेक्रेटरी आज शाम 4 बजे करेंगे बैठक। सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के हेल्थ सेक्रेटरी और ड्रग कंट्रोलर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए जुड़ेंगे। कफ सिरप को लेकर उत्तराखंड में भी मेडिकल स्टोर पर छापेमारी। सरकार ने सिरप को लेकर जारी की एडवाइजरी। कोई भी डॉक्टर बच्चों के लिए प्रतिबंधित सिरप ना लिखे।